दोस्तों बड़ी खबर तो आ गई है। पाकिस्तान और भारत के हाई वोल्टेज मुकाबले पर बारिश की बादल मंडलाने लगी है। जी हां, मौसम की ताज़ा पेशगोई के मुताबिक मैच ही दिन तेज बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है, जिसकी वजह से करोड़ों शौकीन क्रिकेट की धड़कनें तेज हो गई है। एक तरफ दोनों टीमें ज़बरदस्त तैयारी के साथ मैदान में उतरने को तैयार है, तो दूसरी तरफ मौसम खेल खराब करने के मोड में नजर आ रहा है। अगर बारिश मुसलसल जारी रही तो मैच ताखीर का शिकार हो सकता है या फिर ओवर्स कम की जा सकती है। शौकीन सोशल मीडिया पर सवाल उठा रहे हैं कि क्या इतनी बड़ी मैच के लिए रिजर्व डी रखा गया है या नहीं, क्योंकि पाक भारत मुकाबले सिर्फ एक मैच नहीं बल्कि जज्बात, फखर और तारीख की जंग होता है। अब सबकी नजरें मौसम और स्पेशल एलान पर है। क्या बारिश इसी तारीखी टकरे को रोक पाएगी या मैदान सजेगा और दुनिया एक बार फिर क्रिकेट का सबसे बड़ा मुकाबला देखेगी? कमेंट में बताएं आप क्या सोचते हैं, क्या मैच होगा या बारिश जीत जाएगी। दोस्तों लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा।